फैमिली, कैसे हैं सब लोग। आज हम किसी अदरन रेसिपी के साथ आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं कच्चे टमाटर की चटनी। बहुत मज़ेदार यमी बनती है, ये गर्मियों की सौगात है और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। ये डाइट वाले भी इसको खा सकते हैं, उनको भी बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो और इसके अलावा जो है हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। हाजमे के लिए भी बहुत अच्छी है ये चटनी। और इसके लिए हमने ये 4 अदद टमाटर ले लिए हैं, एक छोटे साइज़ का प्याज ले लिया, 3 अदद हमने हरी मिर्चें ले ली हैं और 3 से 4 अदद ये देसी लहसुन के जवे ले लिए हैं। तो अब जी हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये जी हमने इनकी कटिंग कर ली है अच्छे से और इसको आप दोरी में कर सकते हैं, ग्राइंडर में बिल्कुल नहीं करना, इसको दोरी में कर सकते हैं। अगर दोरी में नहीं करना तो चॉपर में कर सकते हैं, ठीक है। तो अब जी हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए हमने धनिया ले लिया, हरा धनिया हम इसके अंदर ऐड करेंगे। ये जी थोड़ा सा हमने हरा धनिया ले लिया और इसके अलावा जो हमने ये चीज़ें कट की हैं ये सारी इसके अंदर ऐड करते हैं। हाफ़ टी स्पून हम इसमें नमक शामिल कर देंगे और थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें लेमन का जूस ऐड करते हैं। ये जी हमने इसमें लेमन का जूस ऐड कर दिया है। अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं, अच्छे से चॉप करते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसको कर लेते हैं चॉप अच्छे से। बहुत मज़ेदार इसका इतना यमी टेस्ट आता है। अगर तो जेंट्स मर्द देख रहे हैं तो वो इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करें और खाएं। अगर तो लेडीज़ देख रही हैं तो वो तो इसकी हो जाएंगी दीवानी। बहुत मज़ेदार और हाजमा दुरुस्त करने वाली चटनी बनाएं और खाएं। अब जी हम इसको चॉप कर लेते हैं। ये जी हमारी चटनी बनकर रेडी है। ये देखें जी हमने अच्छे से इसको चॉप कर लिया, आप देख सकते हैं। आपको सर्व करके दिखाते हैं। देखें जी हमारी चटनी बनकर रेडी है, आप देख सकते हैं। बहुत मज़ेदार यमी और इतनी अच्छी इसकी खुशबू आ रही है। तो हमने नमक थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून इसमें ऐड किया था, कुछ नहीं इसमें इसके अलावा ऐड करना। तो लाल मिर्च पाउडर हाफ़ टेबल स्पून जस्ट इसमें ऐड कर देना है अभी, ठीक है। तो आप बनाएं और ट्राई करें और खाएं, बहुत मज़ेदार यमी। तो हमारी आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसी लगी आज की रेसिपी हमारी। तो मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए मेरी दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।